मॉर्निंग गाइस। तो हम अभी यार काम पे आए हैं, तो वेजिटेबल वगैरह आया है, तो भाई ला रहा है। फिर भी सर परवल है, गोभी है, बहुत सारा वेजिटेबल आया है। तो इतना सारा हम प्याज छिले हैं, तो हम एक एक कर अभी काटेंगे, तो बने रहिए मेरे ब्लॉग में। तो गाइस हम लोग अभी सब्जी काट रहे हैं, देख सकते हो। अरुण भाई गोभी काट रहा है, और उधर राहुल भाई गाजर काट रहा है। तो अभी हम लोग का कटिंग ख़त्म हो गया है, जितना सब्जी था। हम अभी नहाने जा रहे हैं, तो चलो। तो गाइस मैं नहा के आया अभी ड्यूटी, तो अभी तक काम ख़त्म नहीं हुआ है। तो देख सकते हो चिकन बन रहा है, ये है बिरयानी। क्या सब्जी बना है देखते हैं। पोटल का सब्जी गाइस, देखिए। तो मैं नहा के आ गया, अभी खा लूँगा, तो अपनी ड्यूटी करूँगा। तो चलो, हम लोग का ड्यूटी छुट्टी हो गया। अभी हम खा रहे हैं, मैं मछली खा रहा हूँ, और भाई लेमुड़ा लेमुड़ा खा रहा है। तो गाइस हम लोग ड्यूटी से आ गए हैं, और अभी हम रूम पे हैं, छुट्टी हो गया। तो भाई फ्री फायर खेल रहा है, तुम्हें तो नहीं खेलता। तो गाइस देख सकते हो कैसे मजदूरी काम कर रहे हैं। मैं भी पहले करता था, तो इसमें बहुत तकलीफ होता है भाई। मैं पहले किया था, 3 महीना किया था, ज़्यादा नहीं। तो भाई हम लोग का अभी छुट्टी हो गया, तो मैं क्या करूँगा। भाई लोग सोए हैं और आधा फ्री फायर खेल रहे हैं, अपना अपना मर्जी, जो जिसको जो मन वो कर रहे हैं। मैं अभी छत के ऊपर आकर वीडियो शूटिंग कर रहा हूँ। तो मैं डेली ब्लॉग अभी छोड़ूंगा, तो पहले आजकल ना भाई पैसा नहीं तो दुनिया में कुछ नहीं कर सकोगे। तो घर का याद आता है, जाने का मन करता है घर, लेकिन घर जाएंगे तो पैसा नहीं, पैसा ही इम्पोर्टेंट है बहुत। तो क्या करें भाई, एक दिन जरूर हम कामयाब होंगे। तो छोड़ो, ग्रीनरी इन्वायरमेंट देखने को मिल रहा है, तो बहुत अच्छा लग रहा है। तो देख सकते हो अभी बारिश के मौसम में कैसे दिख रहा है। तो आज के ब्लॉग में यही एंड करता हूँ।